Hello guys, welcome to Medical Talks with Varsha. So today we are going to learn about a very important topic, that is cardiac cycle. Okay, so guys, what is a cardiac cycle? Actually, cardiac cycle is a time period start from the contraction of atria. Okay, act as the relaxation of the ventricle. Okay, so actually heart क्या होता है? कार्डियक साइकिल इज डिफाइंड अ सीक्वेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन, है ना, कोऑर्डिनेशन इवेंट टेकिंग प्लेस इन द हार्ट ड्यूरिंग ईच हार्ट. ओके, सो हार्ट क्या है, हार्ट का क्या वर्क होता है? हार्ट एक टाइप से हमारा जो कंडक्शन सिस्टम होता है उस टाइप का होता है ना. सो हार्ट का हम देखते हैं क्या वर्क होता है. कार्डियक साइकिल इज डिफाइंड एज अ सक्सेशन ऑफ द कोऑर्डिनेटर इवेंट्स टेकिंग प्लेस इन द हार्ट ड्यूरिंग ईच हार्ट बीट. ओके, सो हार्ट का क्या फंक्शन होता है कि क्या करता है? ब्लड को पंप करना पूरी बॉडी में. ओके, सो ब्लड को पंप करता है होल बॉडी में. सो हार्ट का बेसिकली फंक्शन क्या है? हार्ट में ब्लड का पंप करना. ओके, ये ब्लड ये क्या होता है? हार्ट पंप करता है. ये क्या होता है? हर बीट में करता रहता है. मीन्स सो ईच हार्ट बीट मतलब हार्ट पंप ब्लड तो करता ही है, मतलब डिफरेंट ऑर्गन्स में भी करता है. ओके, हर एक हार्ट बीट में क्या होता है? कोई भी सीक्वेंस या कोई सीरीज ऑफ इवेंट आते हैं. ओके, जितने भी एक्शन होते हैं, इवेंट्स होते हैं, वो एक कोऑर्डिनेशन में होते हैं. उन्हें सीरीज या सीक्वेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन इवेंट और हर हार्ट बीट में क्या होते हैं उनको बोलते हैं हम कार्डियक साइकिल. मीन्स क्या होता है? इसमें कोऑर्डिनेट होता है, सीक्वेंस होता है, उसी को हम बोलते हैं कार्डियक साइकिल. ओके, द हार्ट एक्ट एज अ पंप, है ना, एंड इट्स एक्शन कंसिस्ट ऑफ अ सीरीज ऑफ इवेंट नोन एज द कार्डियक साइकिल. ओके, क्या होता है देन इसमें? ईच हार्ट बीट कंसिस्ट ऑफ टू मेजर पीरियड्स कॉल्ड सिस्टोल एंड डायस्टोल. ओके, ड्यूरिंग ईच हार्ट बीट और कार्डियक साइकिल द हार्ट कॉन्ट्रैक्ट एंड द रिलैक्स. तो पहले हार्ट क्या होता है? कॉन्ट्रैक्ट होता है और फिर क्या होता है? रिलैक्स होता है. तो ये टू इवेंट्स होते हैं इसमें. ओके, तो टू इवेंट्स को क्या बोलते हैं? ये तो दोनों मिलकर क्या बनाते हैं? कार्डियक साइकिल बनाते हैं. ओके, कॉन्ट्रैक्ट मीन्स क्या होगा? सिस्टोल बोलते हैं जिसको, रिलैक्सेशन को क्या बोलेंगे हम? डायस्टोल बोलते हैं. ओके, सो दैट इज कॉल्ड हार्ट बीट. ओके, अब इसमें क्या होता है? इसमें टू स्टेजेस से हमारा जो होता है कार्डियक साइकिल कंप्लीट होता है. मतलब कॉन्ट्रैक्ट होता है और एक क्या होता है? रिलैक्स होता है. कॉन्ट्रैक्ट में क्या होगा? डायस्टोल होता है और सेकेंड में क्या होता है? रिलैक्सेशन में सिस्टोल, सॉरी, कॉन्ट्रैक्ट में सिस्टोल होता है और रिलैक्सेशन में डायस्टोल होता है. ओके, so that is called heartbeat. During diastole, heart relax and blood is filled in the heart. Okay, all these events are repeated in a cycle manner. Okay, so that is blood cardiac cycle. कितने पॉइंट्स का होता है? 0.8 सेकेंड्स का होता है. कितना? 0.8 सेकेंड्स का होता है हमारा कार्डियक साइकिल कंप्लीट होता है 0.8 सेकेंड में. ओके, ओके, सो नेक्स्ट देखते हैं हम इवेंट्स ऑफ कार्डियक साइकिल. ओके, स्टेज भी बोल सकते हैं या तो इवेंट्स भी बोल सकते हैं. ओके, इवेंट ऑफ कार्डियक साइकिल क्या होता है? जैसे एट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल होता है उसमें. सो कार्डियक साइकिल की बेसिकली थ्री स्टेज होती है या तो हम फेज भी बोल सकते हैं. ओके, फर्स्ट होता है एट्रियल, सेकेंड वेंट्रिकुलर, थर्ड होता है कंप्लीट डायस्टोल. ओके, सो एट्रियल सिस्टोल नाम से ही मतलब पता हो रहा है कि कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रिया, है ना. कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रियल डायस्टोल सिस्टोल मीन्स क्या होता है? कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रियल मीन्स क्या होता है? उनमें कॉन्ट्रैक्शन होता है, उसको बोलते हैं एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन. ओके, तो सबसे पहले हम देखेंगे इसमें कंडक्शन कैसे होता है. जैसे ही हमारा एसए नोड है, ठीक है, इंटरनोडल पैथवे, एवी नोड, बंडल ऑफ हीज, राइट बंडल ब्रांचेस, पुरकिंजे फाइबर्स. ओके, एंड देन ये हमारा है पुरकिंजे फाइबर, लेफ्ट बंडल ब्रांचेस. ओके, एंड देन ये बेचमेंस बंडल. ओके, सो ये हमारी पॉइंट्स में दिए गए हैं, 5 पॉइंट्स है हमारा कंडक्शन सिस्टम का. सो दैट इज कॉल्ड कार्डियक साइकिल. ओके, नाउ टॉक अबाउट एट्रियल सिस्टोल. ओके, अब एट्रियल सिस्टोल कितने पॉइंट्स का होता है? 0.1 सेकेंड्स में हमारा एट्रियल सिस्टोल कंप्लीट होता है. ओके, सो हम देखते हैं क्या होता है एट्रियल सिस्टोल. एट्रियल सिस्टोल इज द वेरी फर्स्ट इवेंट ऑफ द कार्डियक साइकिल. ओके, एट्रियल सिस्टोल क्या होता है? ये हमारा हार्ट है, हार्ट जैसे हमारे हार्ट का ये फर्स्ट इवेंट होता है, मतलब फर्स्ट
एट्रियल सिस्टोल क्या होता है, हमारा फर्स्ट फेज होता है। ठीक है, क्या होता है इसमें, हार्ट में हम सबको पता है कि 4 चैम्बर्स होते हैं और ऊपर साइड में क्या होते हैं, 2 चैम्बर्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं एट्रिया, लोअर साइड होते हैं, और 2 लोअर साइड में होते हैं जिसको हम बोलते हैं वेंट्रिकुलर्स। ओके, you can see this image, that is atrium, and this lower side of a ventriculars. Okay, 2 atrium this side present, right and left, and this side ventriculars present, this right and just left. Okay, so this is atrial systole. लेफ्ट और राइट एट्रिया और लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल, तो क्या होता है इसमें, एट्रियल इवेंट्स मीन्स जो ऊपर वाले चैम्बर्स में होते हैं, जैसे वेंट्रिकुलर इवेंट जो होते हैं वो होते हैं लोअर साइड में होते हैं। ओके, तो एट्रियल सिस्टोल में क्या होता है, इसका फर्स्ट फेज क्या होता है, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होता है, मीन्स कार्डिक साइकिल कितना होता है, 0.1 सेकेंड्स का होता है। कितना होता है, 0.1 सेकेंड्स का होता है एट्रियल सिस्टोल। ओके, तो जो भी राइट साइड ऑफ हार्ट की इवेंट हो रही है वो सेम इवेंट जो लेफ्ट साइड ऑफ हार्ट में भी हो सकती है, मतलब सेम टाइम पे सेम इवेंट हो रहे होते हैं। जैसे ही क्या होता है, जैसे कि राइट साइड ऑफ हार्ट का है, जैसे यू कैन सी दिस इमेज, ये हमारा राइट साइड होता है हार्ट का। ठीक है, तो इसमें मीन्स जो राइट एट्रियम है, अगर इसमें जो सुपीरियर वेना के वो आता है, दिस साइड सुपीरियर वेना केवा प्रेजेंट होता है। ओके, एंड इन्फीरियर वेना केवा क्या होता है, इसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके आता है। ठीक है, मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ला रहा है पूरी बॉडी से। ओके, सो ये जो राइट एट्रियम है ना, राइट एट्रियम में जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, और सेम टाइम में लेफ्ट एट्रियम में क्या होता है, लेफ्ट एट्रियम में फॉर पल्मोनरी वेन्स डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ला रही है। ओके, ऑक्सीजन रिच ब्लड लेकर आ रही है लंग से। ओके, सो लंग से जो राइट एट्रियम में भी ब्लड है ना, तो लेफ्ट एट्रियम में भी वहां पे ब्लड है। सो अब क्या हो गए, अब यहाँ पे प्रेशर जो है दोनों एट्रियम में इंक्रीज होता है, मतलब जो हमारे दोनों क्या हो गए, दोनों एट्रियम में हमारा जो प्रेशर होता है वो इंक्रीज हो गया है। ओके, सो प्रेशर जनरेट होने की वजह से जो प्रेशर इंक्रीज हुआ है, मतलब प्रेशर ज्यादा हुआ है, उसकी वजह से क्या होता है, वेंट्रिकल्स अब एट्रियम में ज्यादा प्रेशर हो जाएगा, क्योंकि राइट एट्रियम में जो ब्लड है, सो ये दोनों वॉल्स है ना, यू कैन सी दिस इमेज, ये दोनों हमारी वॉल्स होती है। ठीक है, इसमें क्या होता है, एट्रियो वेंट्रिकुलर होता है, यहाँ पे एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल है, जो दोनों ये क्या होते हैं, ओपन हो जाएंगे, यहाँ पे है ना, ये दोनों ओपन हो जाएंगे। ठीक है, सो ओपन हो गए, एंड ये जो प्रेशर यहाँ पे बनता है, हमारे यहाँ पे एट्रियो वेंट्रिकुलर के बीच में जो प्रेशर बनता है, ये जो कॉन्ट्रैक्शन है किसकी वजह से हुआ है, ऐसे नोट की वजह से हुआ है। ओके, सो दैट इज कॉल्ड एट्रियल सिस्टोल, 0.1 सेकेंड्स का होता है। ओके, सो नहीं देखते आगे क्या होता है, सुपीरियर वेना केवा एंड इंफीरियर वेना केवा ट्रांसपोर्ट डीऑक्सीजनेटेड ब्लड इनटू द राइट एट्रियम, जस्ट मैंने अभी आपको बताया। ओके, एट द सेम टाइम एज द 4 पल्मोनरी वेन्स, ओके, ब्रिंग ऑक्सीजनेटेड ब्लड इनटू द लेफ्ट एट्रियम। ओके, आगे देखते हैं, रिप्रेजेंट इलेक्ट्रिकल डिपोलराइजेशन ऑफ द एट्रिया। ओके, तो इसमें क्या होता है, रिप्रेजेंट इलेक्ट्रिकल डिपोलराइजेशन होता है। इसमें क्या होता है कि एट्रिया मतलब ये यहाँ पर क्या होता है, हमारा क्या होता है, यहाँ पर ऐसे नोड होता है ना, जैसे यू कैन सी दिस इमेज, दिस साइड ऐसे नोड। ओके, तो यहाँ पे क्या होता है, और यहाँ पर जो हमारा ऐसे नोड होता है उसको हम बोलते हैं सेप्टम के पास होता है। जैसे यहाँ पे क्या होता है, हमारा ये सेप्टम होता है, यहाँ पे ये होता है कि जो एवी नोड होते हैं उसको हम बोलते हैं सेप्टम। जैसे ओके, तो यहाँ पे क्या होता है, ऐसे नोड प्रेजेंट होता है, यू कैन सी दिस इमेज, यहाँ पे ऐसे नोड प्रेजेंट होता है। ठीक है, और यहाँ पर जो हमारा उसको बोलते हैं हम सेप्टम बोलते हैं। क्या होता है, सेप्टम के पास होता है, एवी नोड होता है, और इसको क्या बोलते हैं हम, सेप्टम। जैसे जो यहाँ पर जो बंडल ऑफ हीज होते हैं, यहाँ पे जो बंडल ऑफ हीज होते हैं, ठीक है, इस टाइप से उसकी ब्रांचेस पूरे वेंट्रिकल्स में क्या हो जाते हैं, पूरे वेंट्रिकल्स वॉल्स में क्या हो जाती है, सेपरेट होती है। तो ये जो ऐसे नोड होती है ये इम्पल्सेस को जनरेट करता है। ठीक है, इम्पल्सेस को जनरेट करने की वजह से ये जो इस टाइप से जो इम्पल्सेस पूरे एट्रियम में स्प्रेड हो जाती है, इसी इम्पल्सेस की वजह से क्या होता है कि जो एट्रियम का जो एट्रियल वॉल होती है ना, एट्रियल वॉल होती है, ये उसकी वजह से जो डिपोलराइजेशन स्टार्ट हो जाता है ना।
यहाँ पे हमारा डिपोलराइजेशन स्टार्ट हो जाता है। ओके, एंड देन है द एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व आर ओपन एंड ब्लड फ्लो टू द वेंट्रिकल्स। ओके, सो यहाँ पे एट्रियल डिपोलराइजेशन इनिशिएट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द एट्रियल मसल्स। ओके, तो यहाँ पे क्या होता है, इसी डिपोलराइजेशन की वजह से एट्रिया का कॉन्ट्रेक्शन वहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, सो ये होता है हमारा एट्रियल सिस्टोल, 0.1 सेकेंड्स का होता है। नेक्स्ट है वेंट्रिकुलर सिस्टोल, 0.3 सेकेंड्स का होता है। मीन्स वेंट्रिकल का क्या होता है, वेंट्रिकल मीन्स क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट होना, है ना, कॉन्ट्रैक्ट होना। सो ये जो 0.3 सेकेंड्स का फेज होता है, दिस फेज ऑफ द कार्डिक साइकिल बिगिंस विद द वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन, है ना। तो इसमें क्या होता है, वेंट्रिकुलर जो सिस्टोल होता है, दिस फेज ऑफ द कार्डिक साइकिल बिगिंस विद द वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन। सो ये जो सेकेंड वाला फेज है, ये क्या होता है, इसमें जो ऐसे नोड होता है ना, ऐसे नोड से जो इम्पल्सेस निकलकर एवी नोड में आ गए, है ना। सो एवी नोड से ये क्या होते हैं, बंडल ऑफ हीट से होते हुए पूरे सर्कुलेट होने लगते हैं, है ना, पूरे सर्कुलेट होने लगेंगे। अब ये जो इम्पल्सेस टू वेंट्रिकल का जो क्या होगा, वहां पे कॉन्ट्रेक्शन फेज वहां पे स्टार्ट होता है। ठीक है, देन क्या होता है, देन द एवी नोड ट्रिगर्स इट्स वन इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस विच क्विकली स्प्रेड टू द वेंट्रिकुलर मसल्स via the AV bundles of bundle branches Purkinje fibers। ओके, सो AV नोड और AV बंडल और Purkinje फाइबर ये तीनों मिलकर वेंट्रिकुलर को कॉन्ट्रैक्ट करता है, वेंट्रिकुलर की मसल्स को। ठीक है, क्या होता है, जो हमारा AV नोड होता है, AV बंडल होता है एंड Purkinje फाइबर होता है, ये तीनों मिलकर वेंट्रिकल मसल्स को क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है। ठीक है, सो ये होता है हमारा वेंट्रिकुलर सिस्टोल। ओके, ऑल वॉल्स क्लोज। ठीक है, यहाँ पे क्या होता है, वेंट्रिकुल रहेगा। ठीक है, अब वेंट्रिकुलर सिस्टोल में कुछ ऐसा होता है, ये पूरे वॉल्स क्लोज हो जाते हैं। मीन्स जो एवी क्लोज होता है, पल्मोनरी आर्टरीज में जो वॉल ओपन होता है, एवी क्लोज हो जाएगा। ठीक है, एंड जो एरोटिक वॉल भी क्लोज हो जाती है वहाँ पे, सेमिलुनर वॉल ये भी क्लोज हो जाती है। तो सो ये जो फोर्स वॉल होती है, ये है ना, 4 वॉल जो अभी मैंने आपको बताई, ये क्या हो जाएंगी, यहाँ पे क्लोज रहेगी। वेंट्रिकुलर वॉल में जो ऑल वॉल्स होते हैं वो पूरी क्लोज हो जाती है। ओके, द वॉल्स क्लोज वेन इंट्रावेंट्रिकुलर प्रेशर एग्जिट एट्रियल प्रेशर। ओके, सो अब क्या होता है, एवी वॉल्स जो है वो क्या हो जाती है, वहां पे क्लोज कब होगा, जब इंट्रावेंट्रिकुलर प्रेशर जो है, जब एट्रियल प्रेशर से जा रहा होता है। ठीक है, जा रहा होगा तभी वो वहां पे क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। ओके, closure of the AV walls result in the first hard sound SA. This sound is the normal split 0.0 seconds because the mitral wall closure precedes tricuspid wall। ठीक है, tricuspid closure। अब यहाँ पे क्या होता है, क्लोजर ऑफ द हार्ट क्या होता है, यहाँ पे रिजल्ट इन द फर्स्ट हार्ट साउंड ऐसे, दिस साउंड इज द नॉर्मली, है ना। इसमें क्या होता है, 2 वॉल्स होती है। ओके, फर्स्ट ट्राइकस्पिड वॉल होते हैं, सेकंड बाइकस्पिड वॉल होते हैं। ठीक है, सो अब ये जो है, ये यहाँ पे जो वेंट्रिकल्स, इसका प्रेशर क्या होता है, बढ़ने लगता है। तभी वॉल क्या होती है, इस टाइप से क्या होती है, क्लोज होने लग जाती है ना। जब वहाँ का प्रेशर बढ़ता है तो वहाँ की जो वॉल्स होती है वो क्लोज होने लगती है। ओके, जब ये दोनों आपस में बाइंड होते हैं, मतलब मिलते हैं, तो एक साउंड जनरेट करता है। ओके, और वही साउंड जो है वो हार्ट का साउंड कहलाता है, मतलब हार्ट का फर्स्ट साउंड होता है, इस साउंड से जनरेट होता है। सो सबसे पहले जो होता है मिट्रल वॉल, मीन्स क्या होता है, जो ट्राइकस्पिड क्लोज होगा, उसके बाद जो आपका ट्राइकस्पिड क्लोज होगा, है ना, ये जस्ट पास में होता है ना। इसमें कितना 0.0 सेकेंड्स का टाइम ले लेता है, और इसी टाइम को जो हार्ट में फर्स्ट साउंड होता है, जनरेट होता है, मीन्स उसी को हम बोलते हैं ऐसे S1 हार्ट साउंड, मतलब फर्स्ट साउंड हार्ट का। ओके, नेक्स्ट है कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल, 0.4 सेकेंड्स का होता है। ओके, सो ये सब क्या है, एट्रिया का वर्क भी यहाँ पे फिनिश हो गया है। ठीक है, उसने भी कॉन्ट्रैक्ट कर दिया एंड वेंट्रिकल ने भी अपना कॉन्ट्रैक्ट कर दिया है, ब्लड आगे फॉरवर्ड मूव हो गया वहां से। ठीक है, तभी ये हार्ट है ना, मीन्स जो एट्रिया और वेंट्रिकल है ये कंप्लीटली रिलैक्स हो जाते हैं, कितने 0.4 सेकेंड्स के लिए। ठीक है,
तो इससे क्या होता है, ये जो रिलैक्स होता है, सो जो नेक्स्ट हार्ट बीट है उसके लिए क्या होते हैं, एनर्जी प्रोड्यूस, मीन्स एनर्जी गेन कर लेता है वहां पे, ठीक है, कितना 0.4 सेकेंड्स में। ओके, ड्यूरिंग दिस टाइम ऑफ मायोकार्डियम रिकवर रेडी फॉर नेक्स्ट हार्ट बीट एंड द एट्रिया रिफाइल्स रेडी फॉर द नेक्स्ट साइकिल। ओके, इसमें क्या होता है, सो ड्यूरिंग हिस टाइम इसमें क्या होता है, रिकवर होता है दूसरी हार्ट बीट के लिए, क्या होता है यहाँ पे रिकवर हो जाते हैं दूसरी हार्ट बीट के लिए, एंड जो एट्रिया है वो रिफाइल होने लग जाता है, मतलब वहां पे रिफाइल होने लगता है, एंड जो दोबारा से वो ब्लड रिफाइल करने लग जाता है नेक्स्ट साइकिल के लिए, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, वो हार्ट बीट दूसरी हार्ट बीट के लिए वो वहां पे अपना रिकवर करता है, एंड जो एट्रिया रिफाइल होने लगता है एंड दोबारा से वो ब्लड रिफाइल करने के लिए वो स्टार्ट कर देता है, ठीक है, किसके लिए, नेक्स्ट साइकिल के लिए। तो ये होता है हमारा कंप्लीट कार्डियक साइकिल। ओके, अब देखते हैं हम कार्डियक साइकिल क्या होता है, इसमें पूरा होल देखते हैं हम क्या होता है, ठीक है। इस टाइप से होता है हमारा कार्डियक साइकिल। ये हमारा एट्रियल सिस्टोल होता है, ठीक है, ये हमारा एट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, और ये हमारा कंप्लीट सिस्टोल, ठीक है। ये कितना होता है, जो 0.8 सेकेंड में हमारा कार्डियक साइकिल कंप्लीट होता है। ओके, सो नेक्स्ट हम देखेंगे इस इमेज में, देखिए एट्रियल सिस्टोल 0.1 सेकेंड्स का है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल 0.3 सेकेंड्स का होता है, कंप्लीट कार्डियक डायस्टोल 0.4 सेकेंड्स का होता है। तो टोटल पीरियड ऑफ वन साइकिल कितना होता है, 0.8 सेकेंड्स का होता है, ठीक है। ये होता है हमारा कार्डियक साइकिल। अब देखते हैं हम हार्ट साउंड। हार्ट साउंड में क्या होता है, सो बेसिकली हार्ट में क्या होते हैं, 4 साउंड्स होते हैं, जो 4 साउंड्स में देखते हैं हम क्या होते हैं, प्रोड्यूस होती है, हार्ट में प्रोड्यूस होती है, इच कोरोस्पॉन्डिंग टू द पर्टिकुलर इवेंट्स इन द कार्डियक साइकिल, एंड हर पर्टिकुलर इवेंट पर एक हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। सो ये जो 2 हार्ट साउंड वो हमें सुनाई देती है, किसके थ्रू, स्टेथोस्कोप के थ्रू, बाकी जो 2 है वो हमको सुनाई नहीं देती है। सो द फर्स्ट क्या होता है, इसमें देयर आर 4 हार्ट साउंड इज कोरिस्पॉन्डिंग पर्टिकुलर इवेंट इन द कार्डियक साइकिल। ओके, द फर्स्ट सेकेंड आर मोस्ट इजीली टू डिस्टिंग्विश एंड साउंड टू द स्टेथोस्कोप लाइक लब एंड डब। ओके, अब इसमें क्या होता है, सो द फर्स्ट आर 2 मोस्टली इजीली द डिस्टिंग्विश। इसमें हम देखते हैं क्या होता है, जो स्टेथोस्कोप से फर्स्ट साउंड हमको सुनाई देता है उसको हम बोलते हैं लब एंड डब, जैसे कि सुनाई देती है। सो फर्स्ट साउंड लब होती है, क्या होती है, फेयरली होती है, मतलब लाउड होती है, बहुत ही क्या होती है, अच्छे से आती है, मतलब क्लियरली सुनाई आती है, लब जो साउंड होता है वो। ओके, जो सेकेंड साउंड होता है, द सेकेंड साउंड डब इज द सॉफ्ट एंड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द एरोटिक एंड द पल्मोनरी वॉल, दिस कोरस्पॉन्ड्स विद द साउंड with the start of ventricular diastole। ओके, जो सेकेंड साउंड होता है डब वो थोड़ी सॉफ्ट होती है ना, और जो फर्स्ट साउंड होती है वो क्या होती है, फेयरली लाउड होती है, और जो सेकेंड साउंड होती है वो कैसी होती है, सॉफ्टर होती है, ठीक है। देन इसमें क्या होती है, थोड़ी सॉफ्ट होती है जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ, मीन्स कॉन्ट्रैक्ट हुआ वहां पे, अब आगे ब्लड पंप हो गया किसके, पल्मोनरी आर्टरी से, और एंड किसमें, एरोटा में। तब क्या हुआ कि जो ब्लड फर्दर एरोटा से और पल्मोनरी आर्टरी में पुश हो गया है वहां पे। सो पल्मोनरी आर्टरी एंड एरोटा में जो प्रेशर है वो क्या होता है, वहां पे ज्यादा होता है एज कंपेयर टू वेंट्रिकुलर। सो ये होता है एरोटिक पल्मोनरी वॉल, ये क्या हो जाती है, यहाँ पे क्लोज हो जाती है। तो ये होता है हमारा हार्ट साउंड। सो गाइस, यहाँ तक था हमारा कार्डियक साइकिल। आई होप आप सभी को ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। Please like, share and subscribe my YouTube channel. Thank you.